आज अपने बनाएंगे अदरक की कैंडी। आपने आंवले की कैंडी जरूर बनाई होनी है। चलो देखते हैं स्वादिष्ट अदरक की कैंडी कैसे बनती है। अदरक की कैंडी के लिए मैंने 100 ग्राम अदरक और 200 ग्राम गुड़। आप 100 ग्राम अदरक और 200 ग्राम या 150 ग्राम गुड़ डाल सकते हो। अगर आपको मीठा कम खाना है तो आप 150 ग्राम, अगर आप मीठा थोड़ा सा तेज खाते हो तो 200 ग्राम गुड़ लेने। अब गैस को ऑन करके मैंने ये बाटी कुकर है वही ले लिया। अगर आपके पास जाली हो तो वो रख लेना। अब अपने इसको सेकेंगे लो मीडियम आंच पे। ये अपनी अदरक ये साइड देखो सिक चुकी है। इसी तरह ही अपने दूसरी साइड इसको अच्छी तरह सेक लेंगे। इसको सिकने में एक साइड में 5 मिनट लगती है। आप आंच को लो मीडियम पे रख के इसको इस तरह सेक लेंगे। ये अपनी अदरक है दोनों साइड से सिक गई है। इस तरह आप सेक लेना इसको अच्छी तरह। अब अपने आंच को बंद कर देंगे। जब ये अदरक सिकती है तो इसमें अदरक की खुशबू भी आती है। अब मैं आंच को बंद कर दूंगी। ये सिकी हुई अदरक को मैं एक कटोरे में पानी लिया उसमें डाल दूंगी और इसको अच्छी तरह धो के ऊपर से इसको अपने छील लेंगे। आप इसको हाथ से इस तरह मल लेना। अब मैंने इसको अच्छी तरह धो लिया। अब ऊपर से अपने इसको इस तरह छील लेंगे। देखो कितनी आसानी से जो इसका जो ऊपर वाला छिलका उतर रहा है। ये मैंने अदरक को ऊपर से छील के इसके इस तरह टुकड़े कर दिए। अब अपने मिक्सी में इसको पीस लेंगे। गैस को ऑन करके कढ़ाई रखे। अब इसमें मैं डालूंगी घी। ये मैंने देसी घी लिया। आप इसमें 1 चम्मच घी और इस घी को इस तरह पिघल लेंगे। ये अपना घी अच्छी तरह पिघल गया। अब अपने इसमें अदरक का पेस्ट डालेंगे जो अपने मिक्सी में पीसा है। ये वाला पेस्ट इसमें डाल देंगे। आंच को लो मीडियम रखना है, आंच को तेज नहीं करना, बिल्कुल लो पे इसको अपने सेकेंगे। ये मैंने 1 मिनट घी में अदरक को अच्छी तरह से सेक लिया। अब इसमें मैं डालूंगी गुड़। ये गुड़ भी अपना इसी अदरक और घी में सॉफ्ट हो जाएगा। इसको धीरे धीरे इस तरह चलाते जाएंगे। ये अपना गुड़ और अदरक अच्छी तरह मिक्स हो गया। ये देखो कितना अच्छा पेस्ट बन गया। अब इसमें मैं 1/4 टीस्पून काली मिर्च। आप अपने स्वाद के अनुसार अगर मिर्च आपको काली ज्यादा अच्छी लगती है तो आप आधा चम्मच भी डाल सकते हैं। मैं इसमें 1/4 टीस्पून डालूंगी और इसको अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। आधा चम्मच काला नमक। आप अपना नमक स्वाद के अनुसार कम ज्यादा कर सकते हैं। अब इसमें नमक को भी अच्छी तरह मिक्स कर देंगे और अब अपनी आंच को बंद करके इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। आंच को बंद कर देंगे। ये अपनी अदरक की कैंडी बनके तैयार है। इसके ऊपर मैं 1 चम्मच नारियल का बुरादा इस तरह डाल दूंगी। आप इसको इस तरह भी रख सकते हो, नहीं तो इसकी छोटी छोटी गोलियां बना सकते हो। आधा चम्मच और डाल लूंगी। अब इसको अपने अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये कैंडी के मैं पेस्ट को एक कटोरे में निकाल लूंगी। अगर आपसे ये गोलियां बने तो आप क्या है छोटी छोटी गोलियां बना लेना। अगर टाइट हो अपने इसकी छोटी छोटी गोलियां बनाते हैं। ये पेस्ट है बिल्कुल ठंडा होके टाइट हो गया। पहले हाथों को मैंने थोड़ा सा इस तरह चिकना कर लिया। अब पेस्ट लेंगे। छोटी बड़ा साइज जैसे भी आप बनाते हो मैं इसकी इतना साइज बना दूंगी। इसको आप नारियल के बुरादे में भी डाल सकते हो इस तरह। अदरक की कैंडी बनके तैयार है।
वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर मिलेंगे, धन्यवाद।